कबीरा गा दे एक भी ओके जस्ट से आई डोंट लाइक आई नो वी फ्रेंड्स बट चलो नाउ वी आर गोइंग गोइंग डाउन आई नो व्हाट वी आर डूइंग वी आर गोइंग टू मेक द इंट्रो म्यूजिक फॉर फिगरिंग आउट लाइक दैट वन ऑफ वन राइट ऑफ ऑल पीपल ही इज द यंगेस्ट इंडियन टू प्ले एट टुमारोलैंड That producer. Fortunately, he's my friend, so yeah, he's doing it for us. And he's being kind enough to actually do it for us. नहीं तो उसकी fees तो मैं afford नहीं कर पाऊँगा. But he's a good friend of mine, so that's why he's doing it. Sahil Sharma. Fuck, people don't know him. Zayden. What's up? 6.5 hours later. ये अच्छा लग रहा है। I like this inside. ये तो बहुत अच्छा था। Day two. Day three. One eternity later. 3:28 a.m. iPhone के तो 1,000 years later. This is us and our time is now. This is. This is us, like ये मैं stage पे बोलता था, yeah. And our time is now. So I have a recording as well, I guess. कबीरा गा दे एक भी ओके जस्ट से आई डोंट लाइक आई नो वी फ्रेंड्स बट दिस इज अस एंड आवर टाइम इज नाउ वापस करते हैं एक बात दिस इज अस पूरी स्टार्ट नहीं ऐसा नहीं है होगा चलो दे फालतू हंसते रहेंगे यार क्या है दिस इज अस एंड आवर टाइम इज नाउ बेकार है दिस इज अस एंड आवर टाइम इज नाउ नाउ इज अस एंड आवर टाइम इज नाउ मैं थर्ड एक्टर हूँ भाई Whoever drops, yeah. we'll have to do a dare in the next vlog. ठीक है done. चल. Wait. bro, this is a. Hey guys, he's kind of really so much. Obviously. ऐसे करके मैं भी करूँगा. ये तो क्या है? ऐसी था. ऐसी था. Bro, come on. I gave you like a proper cash. इतना कवर करूं यू कांट इवन कम हियर ठीक है 2-0 ये करता है ब्रो दिस इज अ एवरी सिचुएशन दैट यू टोल्ड हिम कि मैं ऐसे फेंकूंगा ही इज कॉट इट अब तो वो क्या कर रहा थैंक यू फॉर कमिंग टू सो वी जस्ट रिकॉर्डेड द ऑफिशियल इंट्रो फॉर इंट्रो म्यूजिक फॉर figuring out for Raj Shamani the brand and for figuring out as a brand for the community and Zayden recorded Zayden made it for us aur main ye try kar raha hu ye hat hi nahi raha this is one of the worst part of having a whiteboard okay tum likh to dete ho sab pura mazey mein aur fir tumko pure iske mitarna padta hai wo hatta hi nahi like it's
I'm done, man. But एक घंटे से कर रहा हूँ मैं पूरा व्हाइट बोर्ड को साफ करने की कोशिश कर रहा हूँ, बिकॉज़ दिस साफ ही नहीं हो रहा है. क्या है लाइक what is the relevance of having this right next to your bed, right in your bedroom? Relevance, bro. This is life. Yeah. Actually, this is a wall which got turned into a whiteboard. Like there's a writable paint which you can get it done. Or, मुझे I think I love to scribble, right? As a leader, I believe everyone's job should be just about thinking. And whenever you're thinking about some specific thing, whenever you get an idea, if you're thinking about something, you just need to scribble and write it down. Because उसके बाद जब तुम लिख दोगे तभी तुम next day तुमको वो याद रहना चाहिए. So I tell you funny thing, right? जब हम इस घर में आए थे, हमारा bed नहीं आया था, पर्दे नहीं आए थे, chairs नहीं आई थी, कुछ नहीं आया था, लेकिन वाइट बोर्ड सबसे पहले. इन फैक्ट वेन आई वॉज एट अ होटल, आई वॉज लिविंग एट अ होटल फॉर 15 डेज, देयर ऑल्सो आई गॉट द वाइट बोर्ड फर्स्ट, बिकॉज आई फील वेरी हैंडीकैप्ड, क्योंकि बहुत रेलेवेंस है इसका लाइफ में. एंड यू नो देर आर टू मेजर थिंग्स. वन, एक तो तुम जैसे हाथ के हाथ आइडियाज आते, कुछ भी दिमाग में आ रहा है ना, कुछ भी, बस तुम कुछ भी लिखते जाओ, लाइक जस्ट राइट इट डाउन एनी थिंग एंड एवरी थिंग, वेदर इट मेक्स सेंस और नो, सो दैट यू कैन कनेक्ट द डॉट्स लेटर. दैट्स वन रेलेवेंस. एंड नंबर टू, यू लर्न how to say or how to show your message, how to express yourself in just one, like, you know, in one square box. How can you do that? Because it's very difficult to express your ideas on a piece of paper or on a whiteboard or just in one box. Agar main tumko ek box bana ke de dunga aur usme bolunga ki just do it here, it's very difficult. And there's a very good book about it which I read half, puri complete nahi kar paya, Back of the Napkin. That book talks about it, how you can make business plan, pitch your ideas, write about your life, next things which you want to do, everything using just the back of a napkin and scribble it. पर हाँ, इसके लिए प्रिपेयर रहना कि तुम मिटाते रहोगे और वो मिटरेगा ही नहीं. ये देखो, लाइक दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू, हट ही नहीं रहा है साला ये. अबे यार वो क्यों नहीं चल रहा भाई. अबे यार, लाइक यस्टरडे आई प्लेड फुटबॉल एंड आई ब्रोक माय लेग. तो आई स्प्रेन माय एंकल, नॉट ब्रोक माय लेग, दैट्स अ लॉट. आई स्प्रेन माय एंकल और वो बहुत बुरा लगा. कल तो समझ में आया नहीं, बट अब दर्द हो रहा है बहुत. आई विल टेल यू मोर अबाउट द फुटबॉल व्लॉग एंड एवरीथिंग इन नेक्स्ट व्लॉग. मेक श्योर टिल देन यू कीप फिगरिंग आउट. एंड वेट, कैमरा कहाँ ले जाए, रुको. एंड लाइक, कॉमेंट एंड सब्सक्राइब. प्लीज जाके लोगों को बताओ दैट दिस चैनल इज रियली गुड. शेयर करो हर जगह, गो डू इट राइट नाउ. सब्सक्राइब, कॉमेंट, लाइक, सब करो. इनफैक्ट जो करते बने ना सब करो, मुझे पता भी नहीं और क्या क्या होता है, बट डू दैट. बेल आइकन वगैरह, एक्स वाई जेड. अब जाऊं चाय भाई यार.